Hi, hello, namaskar, and assalamu alaikum to all my friends and viewers of HD Goat Farms. ये हमारी KGF सीरीज़ सीज़न 2022 की 11th वीडियो है और जो नगीना आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं ये बच्चे का नाम अंडरटेकर है। जैसा नाम है वैसा ही अग्रेशन है। आप देख सकते हैं कंटिन्यूस जंप्स साथ में मारता है, छोड़ने की सिर्फ देर है। माशाल्लाह बच्चा 41 इंच 100 kg क्रॉस 6 दात, ब्यूटीफुल कलर कॉम्बिनेशन, लंबे कान, सुपर अग्रेसिव, सुपर एक्टिव, ब्रॉड चेस्ट, माशाल्लाह से ब्यूटीफुल बिग बॉडी स्ट्रक्चर। और आप देख सकते हैं बच्चा ऐसा खेलता है जैसे 4 पैर पे अदंत बच्चे खेलते हैं और ऐसे होते अल्हम्दुलिल्लाह मुंह से खाए हुए बच्चे। बेशक हमारी कोई औकात नहीं, जो है परवरदिगार का एहसान है, उसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल का सदका है। नो डाउट कोटा मर्सिडीज़ से कम नहीं, और अब तक के बच्चे अगर मर्सिडीज़ है तो इंशाल्लाह ये KGF सीरीज़ बकरीद के बाद भी कंटिन्यू होगी और उसमें जो बच्चे देखेंगे आप वो फरारी से कम नहीं होंगे इंशाल्लाह। एट लास्ट आप सबको दिल से एडवांस में ईद मुबारक। परवरदिगार हम सब की नियत और कुर्बानी कबूल करें। टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़।